रंग बरंगा परिंदा। एक नन्हा सा परिंदा था जो चाहता था कि वह सबसे खूबसूरत लगे। रोज अपनी परों को रंगने के लिए जंगल के फूलों से रस लेता। एक दिन बारिश हुई और उसके सारे रंग बह गए। वह रोने लगा। दूसरे परिंदों ने कहा, खूबसूरती सिर्फ रंगों में नहीं, बल्कि अच्छे दिल और मीठे लफ्जों में है। उस दिन से परिंदा दूसरों के साथ प्यार और खुशी बांटने लगा और सब उससे मोहब्बत करने लगे। सबक असल खूबसूरती दिल की नरमी और अच्छे अखलाक में है।